जय सिया राम, जय गौ माता। आज हम लोग गौशाला गए थे। गौशालाओं में गौ माताओं की बहुत ही ज्यादा दुर्गति हो रखी है, तो हमने ये सोचा है कि थोड़ी दुर्गति गौ माताओं की आपको भी दिखा दे लाइव के माध्यम से। पर जब लाइव करने गए तो 1000 फॉलोवर से ज्यादा नहीं होंगे तो लाइव नहीं हो पाएगा और आप लोगों को हम दिखा नहीं पाएंगे। तो आप लोगों से यहाँ अंदर में निवेदन है कि जितनी जल्दी हो यहाँ चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कर दीजिए। हम बार कोड लगा के आपसे पैसे नहीं मांग रहे हैं, बस आपका सपोर्ट और गौ माता की आप लोग भी आवाज बन सके और आप लोगों को हम हर एक जगह की सच्चाई दिखा सके, इसलिए बोल रहा हूं। 1000 सब्सक्राइबर के सिवा कुछ नहीं चाहिए। 1000 सब्सक्राइबर जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी करवा दीजिए और गौ माताओं की क्या दुर्गति हो रही है ये हम लोग आपको दिखा सके। जय सिया राम, जय गौ माता।